असल वालेकुम दोस्तों ऐसे तो आप लोगों को बहुत मतलब पनामा दिखा चुका हूँ आज है संडे हम लोग बच्चों के साथ पे बाहर निकलने वाले हैं आउटिंग के लिए बच्चों को थोड़ा घुमा के खिला पिला के वापस से लेके आएंगे पनामा में एक जगह है जिसका नाम है अमरदोल जिसे कोसे भी कहा जाता है जो कि सी साइड में होती है तो वहां पर जाने वाले है वहाँ पर खाना पीना खाएंगे तो वो जगह आपको थोड़ी सी बता देंगे क्योंकि बहुत मतलब मैं बता चुका हूँ वीडियो के अंदर लेकिन आज भी और थोड़ा कुछ बता देंगे आप लोगों को पनामा के बारे में जानकारी भी दे देंगे तो चलिए ब्लॉग को शुरू करते हैं मेरा नाम है सिराज मैं इंडियन हो, रहता हाँ, पनामा जो कि सेंट्रल अमेरिका का एक देश है बहुत सारे लोग पूछते हैं कि ये पनामा आया किधर देखो पनामा एक अमेरिका का देश है अमेरिका एक कॉन्टिनेंट है हालांकि बहुत सारे लोग समझते हैं कि खाली यूएसए अमेरिका है नहीं अमेरिका एक पूरा कॉन्टिनेंट है अब देखो नॉर्थ के अंदर नॉर्थ अमेरिका के अंदर आ गया यूएसए ए और मैक्सिको और साउथ में आ गया अर्जेंटीना चीले ब्राजील ये सब साउथ अमेरिका के अंदर आ गया और पनामा ये इन दोनों के बीच में है इसी वजह से इसे सेंट्रल अमेरिका कहा जाता है तो सेंट्रल अमेरिका का एक छोटा सा देश है जिसकी आबादी है चार मिलियन चलो आपको दिखाता है थोड़ा पनामा तो ये है एक छोटी सी कंट्री पनामा और हम लोग आज आ गए हैं यहाँ पर आप लोगों को, को बताओ पनामा का कैपिटल है पनामा सिटी और हम लोग आज आ गए हैं यहाँ इस जगह पर जिसका नाम है आमादोर ये देखो ये कितनी पतली जगह है मतलब कि यहाँ पर समंदर के बीच में रोड बनाया हुआ है यहाँ पर वॉकिंग के लिए जिसे हम बॉम्बे के अंदर देखा है हमने मरीन ड्राइव और भी बहुत सारे हैं तो यहाँ पर समंदर के बीचों बीच बनाया तो चलो आपको डायरेक्ट वहाँ पर दिखाने ले चलो तो इस जगह का नाम है आमाजौर देखो गाड़ी हमने यहाँ पर पार्क कर दी है जैसे कि बताया कि एक लंबा रोड है तो हम थोड़ा यहाँ पर वॉकिंग करेंगे अब देखो सीधे हाथ पे आपको सिटी नज़र आएगी बड़ी बड़ी बिल्डिंग है वहाँ पर मैं हमेशा वहाँ पर आपको दिखाते रहता हूँ और थोड़ा जूम करके आपको पनामा की सिटी बताओ ये देखो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स है यहाँ पर कुछ लोग इसे दुबई कहते हैं कुछ लोग इसे मयामी कहते हैं और ये उल्टे हाथ पे यहाँ पर इतना कुछ नहीं है यहाँ पर भी समंदर है तो समंदर के बीचे बीच में ये रास्ता बनाया गया है जिसका नाम है अमादौर यहाँ पर लोग अपना माइंड फ्रेश करने के लिए आते हैं वॉक करने के लिए आते हैं एक्सरसाइज करने के लिए आते हैं और ये देखो ये जो गाड़ी जा रही है इसे रैंक पे लेके इंजॉय करने के लिए भी आते हैं आप रास्ते की सफ़ाई को देखो नेचर को देखो ब्यूटी देखो और आजू बाजू में जो समंदर की हवाएं चलती है लहरों की जो आवाज़ होती है यहाँ पर दिल खुश हो जाता है आप आके यहाँ पर आधा घंटा बैठो आपका दिमाग फ्रेश हो जाएगा और पूरा हफ़्ता आपका अच्छे से जाएगा आज यहाँ का मौसम ख़राब है पता है क्यों क्योंकि जमाई के अंदर अभी एक तूफान आने वाला है कनारा है तो उसका असर यहाँ पर पनामा के अंदर भी देखने के लिए मिल रहा है आप देखो समंदर के अंदर कितना ज़्यादा पानी भर चुका है और हवा भी बहुत ही ज़ोरदार चल रही है तो समंदर के बीच में रास्ता तो बनाया है और ये भी जगह जगह पर बनाया ताकि लोग यहाँ पर बैठ सकें और फिशिंग वगैरह कर सकें तो वॉकिंग हमने यहाँ पर बहुत कर लिया अब गाड़ी के पास जाते हैं और गाड़ी में बैठ के थोड़ा और आगे जाते हैं वहाँ पर आपको बड़ी बड़ी शिप बताऊँगा जो कि पनामा कैनल पर गुजरती है उससे पहले यहाँ पर देखो ये सामने एक शिप है हालाँकि ये शिप नहीं बल्कि एक रेस्टोरेंट है जो पायरेट्स की शिप होती है उस तरीके से शिप बनाई है ये और इसको रेस्टोरेंट के अंदर तब्दील कर दिया गया है यहाँ पर लोग जाके नाच गाना जिसको वगैरह भी करते हैं खाना पीना भी खाते हैं वो थोड़ा बीचों बीच में है तो छोटी बोट के जरिए से वहाँ पर बड़ी बोट के अंदर जाते हैं रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए चलो अब आगे चल के आपको बड़ी बड़ी शिप बताओ पनामा के अंदर यहाँ पर देखो ये जो अमरद्र का हिस्सा जो मैंने आपको बताया यहाँ पर मैं खड़ा हूँ पोस्ट वे नाम है इसका अगर मैं आपको यहाँ कैमरा फ्लिप करूँ तो ये यह देखो यहाँ पर आपको ये सब शिप बड़ी बड़ी आपको पास में यहाँ पर पार्किंग में खड़ी हुई नजर आएगी ये सब जाएगी पनामा कैनल के पास में वहाँ से क्रॉस होते हुए आगे जाएगी आपको थोड़ा जुम्मि करके बताओ ये देखो और थोड़ा जूम करो ये अभी रात हो चुकी है तो ये रात पर यहाँ पर ही पार्क में रहेगी उसके बाद में सुबह उनका नंबर आएगा तो फिर कैनल में से पास पासपोर्ट वहाँ पर आपको एक थोड़ा ये पड़ोस भी नजर आ रहा होगा ये मेरी उंगली के बाद में आपको ये पड़ोस भी रहा होगा और ये है जैसे लाइन से यहाँ पर भी आप देख सकते हो यहाँ पर भी एक खड़ी हुई है ये खड़ी हुई है ये सब लाइन से खड़ी यहाँ पर देखो तो ये एक है ये एक और वहां पर आपको ये पनामा की सिटी नजर आएगी जो हर जगह से नजर आती है और अगर मैं जुमाटो देते पूरा पनामा का जो व्यू है सिटी का ये रहा तो आप लोगों के दिन में ये सवाल आता होगा कि पनामा के अंदर अगर हम बच्चों के साथ में बाहर निकले तो कितना खर्चा आ जाता होगा तो आप लोगों को इस वीडियो में थोड़ा बहुत आगे दे दूँ पूरा तो नहीं बताऊँगा थोड़ा बता दूँगा हम लोग यहाँ पर शाम से निकले थे ये अमारो जगह का नाम है हौसले भी इसको बोलते हैं यहाँ पर हम लोगों ने आइसक्रीम खाई चार आइसक्रीम खाई और एक प्लान लिया प्लान का फ़ोटो डाल दूँगा यहाँ पर तो आइसक्रीम हो जाती है पाँच पाँच डॉलर की या चार डॉलर की कम से कम आइसक्रीम आती है तो उसमें अठारह बीस डॉलर तो खाली आइसक्रीम में चले जाता है इसके बाद में अभी यहाँ पर शाम हो गई है मगर के बाद में हम लोग यहाँ पर अभी एक रेस्टोरेंट में आए हैं। ये रेस्टोरेंट आप लोगों को बताओ देखो ये रेस्टोरेंट के अंदर पिज्जा मिलता है कम से कम आठ डॉलर से शुरू होता है पंद्रह डॉलर का भी मिलता है तो पिज़्ज़ा का पकड़ लो पंद्रह डॉलर उसके बाद में और कुछ अच्छा जन हैं तो मिल कर अगर बच्चे वगैरह खाएंगे तो मछली खाएंगे यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा बाहर क्या खा सकते हैं मछली और पिज़्ज़ा हम खा सकते हैं तो एक पिज़्ज़ा मंगाया और एक मछली मंगाई है और झिंगर खा सकते हैं तो मछली हो गई ये पंद्रह डॉलर की चौदह डॉलर की और पिज़्ज़ा हो गया पंद्रह डॉलर का तो तीस डॉलर ये हो गए तो ये सा तीस डॉलर ये हो गए और आइसक्रीम के बीस डॉलर हो गए तो रास्ते में कुछ भी बच्चे लोग को मैंगो चाहिए होता है या फिर कुछ तो भी चीज़ है तो अगर आप दो तीन घंटे के लिए बाहर निकलो बच्चों के साथ में तो आपका कम से कम मिनिमम पचास डॉलर खर्चा होता है मिनिमम ज़्यादा आप करना चाहो तो आपके ऊपर है लेकिन मिनिमम पचास डॉलर यहाँ पर खर्चा होता है इंडिया के हिसाब से अगर पचास डॉलर देखा जाए तो कितना हो गया अभी चल रहा है डॉलर का भाव चल रहा है नाइन्टी तो नागिन है साढ़े चार हज़ार रुपये हम लोग खाली दो तो तीन घंटे के अंदर यहाँ पर खर्च हो जाते हैं तो आप लोग बताओ आप लोग अगर फैमिली के साथ में निकलते हो बच्चों के साथ में तो कितना खर्च होता है कमेंट करके बताना पहले कोई ये रेस्टोरेंट में हम लोग बैठे हुए यहाँ पर और ये यहाँ का व्यू है रेस्टोरेंट का नदी के किनारे और ये सामने ये कुछ होटल वगैरह है और यहाँ पूरा ये दरिया किनारे के ये रेस्टोरेंट में हम लोग इस वजह से खाते हैं क्योंकि यहाँ का पिज़्ज़ा जो मिलता है वो तंदूरी मिलता है नॉर्मल जो पिज़्ज़ा होता है ओवन के अंदर होता है इंडिया के अंदर भी ओवन के अंदर होता है यहाँ पर तंदूर के अंदर पिज़्ज़ा को डाला जाता है गर्मा गर्म अभी आएगा तो मैं आपको बताऊँगा उसका फ़ोटो और वीडियो वगैरह बताऊँगा आपको टेस्ट तो अच्छा है इसी वजह से हम लोग यहाँ पर बार बार आते हैं लेकिन कैसा दिखता है तंदूरी पिज़्ज़ा वो आपको बताओ ये देखो रेस्टोरेंट में हम लोग खाने बैठे ये भाई साहब मेहमान आ गए इसको राकून बोलते हैं और ये यहाँ पर इसको लोग खिलाते इस वजह से यहाँ पर बहुत ज़्यादा आते हैं तो इन लोगों से थोड़ा बच के रहना चाहिए क्योंकि अगर काट वाट लिया तो थोड़ा प्रॉब्लम हो जाए तो ये देखो तंदूरी पिज़्ज़ा आ गया हम लोगों का आप लोग को बताओ ये तंदूरी तंदूरी के अंदर बनाया जाता है एकदम

हालांकि दूसरे जो डोमिनोज वगैरह केवल नॉर्मल होते हैं लेकिन ये अलग है जो कल पिज्ज़ा होता है तंदूरी अच्छा लगता है दूसरी चीज़ हम लोग ने मछली मंगाई फिलहाल मंगाई है और यहाँ पर यहाँ की बनावा की मेन डिश है फेमस डिश है इसको पाता कौन बोलता है जो कि के कच्चे केले से बनता है और साथ में है हमारे तेज़ सॉस और ये यहाँ पर ये यह सब चीज़ें ब्रैंड पे मिलती है आप ये लेके चार जन चला सकते हैं दो जन चला सकते हैं स्कूटर मिलती है इलेक्ट्रिक स्कूटर और वो जो गाड़ी आपको बताई वो भी रात हो गई है यहाँ पर अभी हम लोग ने खाना भी खा लिया अभी वापस चलते हैं देखो ये रात का नजारा शाम को आपको बताया था इतना अच्छा नज़ारा ये रात का देखो लाइटिंग देखो यहाँ पर यह लाइन यह यह तो से रेस्टोरेंट वगैरह होती है यहाँ पर हम तो उसे पिज्ज़ा और मछली खा सकते हैं